दोस्तों ये मासूम सा कुत्ता अपने घर के बाहर सो रहा होता है, पर इस बेचारे को नहीं पता था कि यह इसकी जिंदगी की आखिरी रात होने वाली थी, क्योंकि अगले ही पल इस मासूम से कुत्ते के साथ कुछ ऐसा होने वाला है जिसे देखकर आपके भी आंखों में आंसू आ जाएंगे। तो दोस्तों इस मासूम से कुत्ते की तरफ एक चीज नजदीक आती हुई दिखती है, इसे ध्यान से देखने पर यह एक टाइगर होता है। ये टाइगर इस मासूम से कुत्ते पर हमला कर देता है। इस मासूम से कुत्ते की चिल्लाने की आवाज सुनकर इसका मालिक घर से बाहर आता है, तब तक बहुत देर हो गई थी। तो दोस्तों इस मासूम से कुत्ते के लिए कमेंट में ओम शांति ओम जरूर लिख देना। अगर आप भी एक डॉग लवर हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना।